तो दोस्तों हमारे पास एक एसी है जिसमें जो 10 या 15 मिनट चलने के बाद उसमें फर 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 फर, फर ऐसे कर लग जाता है, हवा रुक रुक के आने लग जाती है। आपके पास कोई भी एसी हो, डाइकन, एलजी, वोल्टास, कोई भी ब्लू स्टार, जो भी एसी स्प्लिट एसी हो, उसमें सारे में टेक्निक वगैरह सेम होती हैं। तो आपको बताएंगे इसमें दिक्कत क्या क्या दिखनी पड़ेगी। जो मेजर दो चीज़ें होती हैं वो आपको बताएंगे। तो पहले मैं आपको बताऊंगा जैसे कि 10 मिनट चलने के बाद ये फर फर, फर ऐसी आवाज़ लग जाती है, ऐसी कुछ आवाज़ लग जाती है, हवा रुक रुक के आने लग जाती है। तो आपके एसी में भी ऐसा है तो मुझे कमेंट में बता देना कि आपको दिक्कत क्या आ रही है। पहले मैं आपको बता दूं जैसे कि अभी 1 मिनट हुआ इसको चलाए को, अभी तो इसकी आवाज़ वगैरह नहीं आ रही। तो यार 5 मिनट के बाद इसकी जो हवा वगैरह में जो है ठंडी हवा लग जाएगी। अभी 1 मिनट हुआ इसको चलाए को, अभी ठंडी हवा नहीं आ रही है। 1 या 2 मिनट के बाद एसी है वो स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे होता क्या है कि इसमें जैसे कि जो कई एसीज में क्या होता है, रूम टेम्परेचर शो किया होता है। सभी में वैसे के अंदर एक सेंसर होता है जो रूम टेम्परेचर सेंसर होता है, जो मेंटेन करता है जो हमारे जो हमने जैसे कि 26 पे किया हुआ है एसी को, वो मेंटेन करता है कि कितनी कूलिंग देनी है, कम करनी ज़्यादा करनी है, हवा के ब्लोअर को सेटिंग वगैरह करता है। जो नए एसी आए हैं वो आपको पता ही है ऑटोमेटिक एसी होते हैं। तो उसमें चेक कैसे करना है कि इसके फर फर के आवाज़ कर क्यों रहा है। तो पहले आपको बताऊं, मैं आपको रिमोट में चेक करवाता हूँ। ये रिमोट देखिए, ये एसी का रिमोट है। आपने जैसे कि अभी इसमें जो मैं आपको 2-3 मिनट के बाद आपको चेक करवाता हूँ। जैसे कि अभी इसमें आवाज़ आनी स्टार्ट हो गई, इसमें फर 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 बदनी आई थिंक मुझे आपको सुनाई दे रही है, नहीं आ रही। इसमें ये हवा रुक रुक के आने लग गई है, देखिए अभी हाँ हवा से रुक रुक के आ रही है, फर फर से कर रहा है, पता नहीं आई थिंक क्या माइक में आ रही है, नहीं आ रही। आई थिंक नहीं आ रही, मुझे लगता है कि माइक लगा हुआ है। तो जैसे कि मैं आपको बताऊं, पहले आपने चेक कैसे करना है कि इसकी फर फर साउंड को। तो पहले आपने क्या करना है, इसको जो है बंद कर देना है, एसी को बंद कर देना है एक बार। 2 या 3 मिनट तक आपने इसको बंद कर देना है, ठीक है। तो इसका अभी हम चेक करेंगे, इसका जो टेम्परेचर सेंसर चेक करेंगे, ठीक है, क्योंकि इसके टेम्परेचर सेंसर में दिक्कत आ जाती है। उसको दिक्कत को कैसे चेक करना है वो मैं आपको बताऊंगा। सेकंड होता है इसका बोर्ड। तो इतने में मैं आपको डिटेल बता रहा हूँ, जब तक इसका जो है थोड़ा सा जो ठंडक वगैरह कम नहीं हो जाती, तो मैं आपको बता रहा हूँ। तो उसमें 2 दिक्कतें होती हैं। फर्स्टली जैसे कि दिक्कत होती है, जैसे कि सेंसर में दिक्कत ये आ जाती है कि जैसे कि ठंडक वगैरह हो गई, जैसे 15 मिनट बाद जो रूम टेम्परेचर वो चेंज हो जाता है। चेंज होने की वजह से जो सेंसर होता है जो यहाँ पे फिल्टर के अंदर लगा होता है यहाँ पे, तो वो दिक्कतें करना चाहता है। वो जैसे कि उसको इंडिकेशन डालने लग जाती है कि यहाँ पे इसका सेंसर है वो मतलब कम ज़्यादा करना चाहता है, कट आउट करना चाहता है इसको। जैसे कि हम 26 पे किया था, इसका टेम्परेचर रूम टेम्परेचर 25 हो गया, तो उसको कम कर देते हैं टेम्परेचर को। तो वो होता क्या है कि यहाँ पे वो कट आउट करना चाहता है, वो खराब हो जाता है। तो पहले हम आपको चेक करता हूँ, एसी को ऑन करो। पहले एसी को साथ में अभी ऑन करते ही आपने इसका मोड चेंज कर देना है। कूलिंग मोड में शो कर रहा है तो आपको इसका मोड चेंज कर देना है। ये एआई मोड हो गया, ये मॉइस्चर मोड हो गया, ये हीटर मोड हो गया, और ये ओनली फैन मोड हो गया। फैन मोड में सिर्फ आपने चला देना है इसको, ओनली फैन मोड। तो जिससे क्या होगा कि इसका जो सेंसर है, टेम्परेचर सेंसर है, वो वर्क नहीं करेगा, ओनली फैन चलेगा इसमें। देखिए अभी इसमें जो अकेला है वो फैन चल रहा है, ये देखिए ओनली फैन चल रहा है। अब इसकी कूलिंग नहीं आ रही। कूलिंग की वजह से यहाँ पे जब कूलिंग होती है, यहाँ पे कूलिंग मोड आता है यहाँ पे, तो तभी इसका जो टेम्परेचर सेंसर वर्क करता है। तो अभी हम इसको 1 या 2 मिनट तक इसको रनिंग करके देखते हैं। तो अभी इसकी आवाज़ वगैरह नहीं आएगी। अभी हम इसका जो है मैंने ये जो हमारा एसी है वो वारंटी में है। तो आपका एसी वारंटी में, तो अभी इसका जो फ्री ऑफ कॉस्ट इसका चेंज हो जाएगा। कि मैंने फ़ोन किया था, इसी वजह से मुझे पता चला कि उन्होंने बोला है कि आप इसका ऐसे चेक करो। तो मैंने इसका चेक किया है, तो इसका जो ओनली फैन मोड यूज़ कर रहा हूँ, तो कोई भी फर की साउंड नहीं आ रही, कोई वाइब्रेशन नहीं आ रही, ओनली इसका सेंसर ख़राब है, ठीक है। आपका मैं सेकंड बताऊँ, आपका जो ओनली फैन मोड में भी ये फर की आवाज़ आ रही है, तो उसमें आपको जो है आपका बोर्ड, जो मेन बोर्ड है वो ख़राब है। बोर्ड से क्या होता है कि वो हीट होने लग जाता है, वो या फिर बोर्ड हीट होने लग जाता है, या फिर इसकी मोटर में दिक्कत आती है। मोटर गर्म होने की वजह से कट आउट करना जाती है, कम ज़्यादा स्पीड स्लो करती है, कभी अपनी स्पीड को स्लो करती है, कभी फास्ट करती है, इस वजह से दिक्कत आने लग जाती है। बट इसका मोटर में और ना ही बोर्ड में दिक्कत है, ओनली सिर्फ इसके सेंसर में दिक्कत है। देखिए अभी कोई भी साउंड वगैरह मुझे नहीं सुनाई दे रही, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से बिल्कुल आराम से एसी चल रहा है। इसको मैं कूलिंग मोड में करूँगा तो इसको ये ना फर करना जाता है। तो ये हम इसका जो चेंज करते हैं फिर आपको चेक करवाते हैं। दोस्तों अभी सेकंड डे हो चुका है, तो अभी मैं घर पे नहीं था, तो मैं अभी पीछे जो उन्होंने सारा सेंसर वगैरह इसका चेंज कर दिया। टेम्परेचर सेंसर यहाँ पे फिल्टर में लगा होता है, ठीक है।
तो उन्होंने चेंज कर दिया है। तभी कोई भी मुझे साउंड वगैरह इसमें सुनाई नहीं दे रही है, कोई फरफर या फिर कोई भी वाइब्रेशन, ना कोई हवा रुक रुक के आ रही, वो नहीं आ रही, उसी की दिक्कत थी। तो ये पूरा ठीक हो गया। तो आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी पूछना है हमसे, आप पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय दोस्तों। और एक थंबनेल ला दें, एक मिनट रुक जाओ, दिखाते हैं।